ये नॉर्मल है क्या? डॉट्स वो इलायची जूम चल ओके। आज हमारे साथ चांदनी मैडम और उनके सपोर्टिव हस्बैंड वल्ली जी हैं। इनको एक कॉमन क्वेरी है जो बहुत सी मम्मी को होता है। चांदनी मैडम बोलिए कौन क्या है? स्किन को ऊपर पील नहीं करना है सर, ये नॉर्मल। जैसा आप देखे हैं वीडियो में, बेबी का स्किन पील होना एक बहुत कॉमन इश्यू है। सब बच्चों में होता है 11 डेज तक, बहुत कॉमन है। इसको प्रिवेंट करने के लिए बहुत सिंपल है। हेड टू टो बेबी को पूरा कोकोनट ऑयल लगाना है, ठीक है? हेड टू टो कोकोनट ऑयल लगाने से स्किन का स्ट्रेंथ, इंटीग्रिटी और स्किन डेवलपमेंट होता है। इससे स्किन पीलिंग कम होता है और बेबी का हीट प्रिजर्व होता है, तो वेट गेन होता है। और दिक्कत क्या है बोलिए? ऑयल लगा के कुछ वॉश करना जरूरी है, नहीं तो जस्ट ऑयल हाँ लगा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन है कि कितने बार ऑयल लगाना है, ऑयल लगाने के बाद नहाना है कि नहीं नहाना है। तो कोकोनट ऑयल कैन बी यूज्ड फॉर बोथ। एक मसाज ऑयल के लिए नहाने के पहले यूज कर सकते हैं, और नहाने के बाद रेगुलर बेबी लोशन या बेबी ऑयल के लिए भी कोकोनट ऑयल ही यूज करना है। तो दिन में 6 बार लगाना है और लगा के छोड़ देना है बच्चे को, ठीक है? तो वही आपका बेबी लोशन है, बेबी ऑयल है, मसाज ऑयल है, बाथिंग ऑयल, सब कुछ कोकोनट ऑयल ही है, ठीक है? और दूध पीने के टाइम में हिकअप्स आ रहे हैं, बच्चों को हिकअप्स आता है, పిల్లలకి ఎక్కువ వస్తుంటాయండి। ये बहुत कॉमन कंप्लेंट है। हिकअप्स इन बेबीज आर बिकॉज ऑफ इनएडिक्वेट बर्पिंग। बेबी को दूध पिलाने के बाद ऐसे ऐसे लेके हैंड अप, बम को एल्बो के पास, बेबी सीट एल्बो దగ్గరండి, बेबी हेड మన నెక్ దగ్గర, बेबी का हेड नेक के पास और हैंड अराउंड द नेक, ऐसे करके 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3। देख रहे हैं बेबी एकदम कंफर्टेबल है। 1 2 3 1 2 3 1 2 3। ऐसे हाफ एन आवर से 1 आवर बर्पिंग करते ही रहना है बेबी को, तब बेबी बर्प करेगा। ऐसा बर्प हो जाएगा तो फिर हिकअप्स नहीं आएगा। बेबी बाग बर्प చేస్తే ఎక్కువ లావు, you can see 2 to 3 times హికప్స్ వస్తే చాలా సరిపోతుంది యూజువల్గా। ఇలా బర్పింగ్ చేస్తే హికప్స్ రావు। ఇంకా హిकअप्स వస్తున్నాయన్నా పాలు కక్కేస్తున్నాయన్నా, अगर हिचकी आता है या दूध निकाल देता है, मतलब बच्चे का दूध निकाल देता है, एक बार दूध निकाल दिया, हाँ मतलब अच्छे से बर्पिंग नहीं की है, ठीक है? ऐसे करना है, ठीक है? ओए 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 ओए। और क्या दिक्कत है बच्चे को? स्मॉल रैश आता है बेबीज को। बेबीज को छोटा छोटा रैश जो है रेड पूरा बॉडी में आता है अप टू 1 मंथ तक। ये बहुत कॉमन है। उसको प्रिवेंट करने के लिए कोकोनट ऑयल लगाएंगे और హ్యాండ్స్ క్లీన్ रखेंगे। చేతులు క్లీన్గా ఉంచాలండి, కొబ్బరి నూనె రాయాలండి, లేకపోతే ఆ ర్యాష్ इन्फेक्शन వచ్చేస్తుంది। अदरवाइज वो रैश अगर इन्फेक्ट हो गया तो बेबी के लिए बहुत दिक्कत होगा। ओए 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 ओए, नाइट टाइम ज्यादा रो रहे हैं बेबीज नाइट टाइम बहुत रोते हैं। ये कॉमन कंप्लेंट है मम्मी का। పిల్లలు నైట్ టైం ఎక్కువ ఏడుస్తున్నారని కామన్ మనసు కంప్లైంట్ చేస్తుంటారు। దిస్ ఈజ్ లైక్ వెరీ కామన్ ఇన్ బేబీస్ అండ్ ఇస్ నార్మల్ థింగ్। रात को रोना और रात में ज़्यादा दूध पीना, ज़्यादा पेशाब करना, ज़्यादा पॉटी करना, ज़्यादा खेलना, ये सब कॉमन है 2 मंथ्स तक। 2 मंथ्स వరకు పిల్లలు నైట్ టైమే ఎక్కువ పాలు తాగుతారు, ఎక్కువ పాస్కి వెళ్తారు, ఎక్కువ పార్టీ వెళ్తారు, ఎక్కువ ఏడుస్తారు। दिस इज ऑल कॉमन नॉर्मल बेबीज। 2 महीने बाद रिवर्स रहेगा।